अरे ससुर डॉक्टर करे तो हम कराई काहे नहीं। कहाँ गए ये शुरू कर दियो शुरू कहाँ गए ये तो बुरे लागत तो यार उतरो उतरो कहाँ गए बप्पा ये तो ऊपर आ चला गए आ चलो अंदर चलो भैया पागल हो गया यार। ला भैया बता फट से खांसी वाले चाचा। ये बापा हम कहाँ लिखे लागे यार जाओ तू अपन काम करो कहाँ गया अरे वो अरे चाचा अरे यार उतरो नहीं हुई नहीं हुआ अरे यार तू नमो लिख लो अरे यार ये तो खसिया बंद रखो हर जगह ही मार खवावा था यार ये तो नहीं यार ये हर कैसे जगह सर्कस खेले लागा तो अंदर चलो चलो ये तो वो नहीं डॉक्टर हुए। अरे यार तुम लोग यहाँ भी आ गए, वहाँ परेशान किए, यहाँ भी परेशान करोगे। अरे डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब देख लियो मेरे पापा का ये देख तो लियो अच्छे से अरे यार तुम चला गए पापा यार ये फिर से परेशान करेगा। हाँ बैठो। ये हमरा पर बैठ गए हैं यार। इसको वार्ड नंबर 1 में लेके चलो। चलो पापा चलो डॉक्टर साहब आप खुदा तो नहीं हूँ। नहीं सही है ससुर तो खाली अस्पताल बदले है, डॉक्टर माई बदले है। अरे तो मैंने इतना बढ़िया फेमस कहाँ गए लेटो तो सीधा बताइए लेटो, इधर लेटो। नहीं चली घर ही खांसी ठीक हुआ। अरे ये कहाँ उठा मशीन नहीं है यार अरे भैया नीमो आइए है यार, इसको छोड़ो यार तुम यार। कहाँ गए अरे यार पता नहीं कहाँ भाग गए बहरवा चलो ससुर खाली हॉस्पिटल बदलत है, वही डॉक्टर हमें खांसे नहीं देता, चूतिया समझत है हमें ससुर वही डॉक्टर वा हमारे लड़कों को हमें चूतिया समझत है। अरे यार पापा यही का कर खवाए बैठा हो अरे यार ये क्या फंसाया ये कैसे फंस गया घुसल गया तू। अरे यार इसको लेके जाओ यार, मैं नहीं इलाज कर पाऊंगा। ये महा कहाँ फंसाया है। क्या ये का हमारा चढ़वा तो हलाई जात। इसको लेके जा। मैं नहीं। अरे यार तुम लोग निकलो यहाँ से यार, मैं तो तुम्हारा इलाज नहीं करवा वो अरे डॉक्टर साहब आप कह कहाँ गए पप्पा ये हमें खांसे नहीं दिया था बढ़िया से। अरे यार यही का कर था बैठ का अरे ससुर हम नहीं दिखाई, हम नहीं चलो कराई लो तो भैया हम कराई नहीं लो। जा रहे। अरे कराई लो यार नहीं हम नहीं दिखाई, कराई लो हम घरे चलते। नहीं कराई चलो यार हम नहीं दिखाई, अरे चलो यार हम नहीं दिखाई, हम नहीं दिखाई। देखो